अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं यह वीडियो बहुत मेहनत से बना रहा हूं ताकि आप सभी का सपोर्ट मिल सके। अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो इसे दूसरों तक भी जरूर पहुंचाइए। मैं आगे भी आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आता रहूंगा। अगर आप यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो करना न भूलें। आज के इस वीडियो में हम इंडिका विस्टा 2009 मॉडल की बात कर रहे हैं। इस गाड़ी में इंजन से आवाज आ रही थी। जब गाड़ी 2 से 3 किलोमीटर चलती थी उसके बाद यह आवाज शुरू हो जाती थी। जब हमने गाड़ी को चेक किया तो पाया कि इसके 2 वॉल्व बंद हो चुके थे। इसके अलावा इसमें एक और समस्या थी जो इसके पंप से संबंधित थी। दरअसल गाड़ी की टाइमिंग बेल्ट और टाइमिंग शील्ड के बीच कुछ आ गया था, जिसकी वजह से इसकी टाइमिंग गलत हो गई। टाइमिंग गलत होने के कारण ही इसके 2 वॉल्व बंद हो गए थे। आखिरकार हमने गाड़ी पर हेड इंस्टॉल किया। इसके बाद हमने एक सेकंड हैंड पंप लगाया जो हमें कबाड़ी से सस्ते में मिला ताकि ग्राहक का पैसा बच सके। पुराने पंप में 2 समस्याएं थीं। पहली, ऑन ऑयल लीकेज। दूसरी, सेंसर शॉर्ट हो चुका था, इसी वजह से पंप बदलना पड़ा। अब मैं आपको टाइमिंग बहुत आसान तरीके से समझाता हूं। सबसे पहले कैम की टाइमिंग सही होनी चाहिए। जो कट दिखाई दे रहा है वह बिल्कुल सीधा होना चाहिए। उसमें आप कोई भी छोटी चाबी फंसा सकते हैं। पंप की टाइमिंग के लिए एक होल होता है जिसमें 12 नंबर की बुलेट डालकर चेक किया जा सकता है। साथ ही गियर बॉक्स के पास भी एक होल होता है जिसमें 5 नंबर की एलन की लगती है। इस तरह क्रैंक की टाइमिंग भी सही हो जाती है। हमारी शॉप की लोकेशन ट्रांसपोर्ट नगर, नारवाल, जम्मू यार्ड नंबर 7, शॉप नंबर 113, प्रिंस ऑटो लाइन। मेरा मोबाइल नंबर आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा। कोई भी सवाल हो तो कमेंट में जरूर पूछिए, हर कमेंट का जवाब दिया जाएगा। यह वीडियो पेट्रोल और डीजल दोनों गाड़ियों के लिए है और खास तौर पर नए मैकेनिक भाइयों के लिए बहुत ही मददगार है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। हमारे पास एक और गाड़ी इटियोस लीवा आई हुई है जिसका पूरा इंजन उतारा गया है। उसका वीडियो भी आपको जल्द देखने को मिलेगा। इसके अलावा हमारे पास स्कॉर्पियो भी आई हुई है जिस पर भी काम किया जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग शौकत। ऑटो वर्क्स को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर करें।